हेलो गाइस, दिस इज़ न्यू अनबॉक्सिंग वीडियो। गाइस आज हम लेकर आए कॉस्मिक बाइट का टाइटैनिक गेमिंग वायर कीबोर्ड। गाइस मुझे कीबोर्ड की बहुत ज़रूरत थी और गाइस जो मेरे पास बहुत पहले एक कीबोर्ड थे, आपको दिखाते कौन से कीबोर्ड थे वो। गाइस ये मेरा बहुत पहले एक कीबोर्ड था डेल का, जिसमें माउस और कीबोर्ड वायरलेस कम्बो था। गाइस ये यूएसबी के साथ चलता था और इसमें दोनों में सेल डलते थे। ये मेरा पुराना कीबोर्ड था और डेल वाला भी मेरा काफ़ी पुराना कीबोर्ड था और ये अभी भी चलता है, एडवांस कीबोर्ड है। और गाइस मुझे इसमें बात लगी कैप्स लॉक का। कैप्स लॉक से ऑन करते हैं, ऑफ करते वो अनेबल नहीं है इसमें। कैप्स लॉक वाला ऑप्शन, लॉक कर देने वाला ऑप्शन नहीं था इसमें। ये वायरलेस था एंटर कंपनी का और ये माउस कॉम्बो के साथ आता था। और अभी इस कीबोर्ड में क्या हो गया, इस कीबोर्ड में चलता नहीं है गाइस, अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। इसमें मैंने सेल डाल के देखा, अभी ये इस कीबोर्ड में शायद जंग या फिर ऐसा कुछ हो गया इसमें, ये भी वर्क नहीं कर रहा कीबोर्ड बिल्कुल। मैंने इसमें सेल भी डाला और ये अभी रस्टिंग हो गया, मतलब ख़राब हो गया कीबोर्ड एंटर का। बात करते हैं कॉस्मिक बाइट का टाइटैनिक वायर कीबोर्ड, जो मैंने CB मॉडल CBGK05 है। और ये काफ़ी लेटेस्ट कीबोर्ड ऑर्डर लिया मैंने। जो दो पुराने कीबोर्ड थे मैंने उसके बारे में बता दिया कि एक कीबोर्ड में कैप्स लॉक नहीं था, एक में ख़राब हुए। तो हमें मिलता है फुल साइज़ कीबोर्ड और 6 की एंटी गोस्टिंग एल्यूमिनियम बॉडी के साथ है। और ये आता है एक ग्राउंडिंग डिज़ाइन के साथ। और ये हमें मिलता है एडजस्ट हाइट। ये गाइस एक ब्राइटनेस कीबोर्ड है और ये रेनबो LED में आता है और काफ़ी प्रीमियम देगा एकदम। मतलब लैपटॉप या फिर PC को, गेमिंग PC या फिर उसमें बना देगा। चलो अब बात करते हैं गेम इसमें। और ये मिलता है स्विच टू कोड मोड के। मेरे पीछे से तो मैंने दिखा, पीछे से मैंने पूरा कर दिया जो इसका बिल होता है। अब मैं दिखाता हूँ क्या क्या लिखा है इसमें। फुल साइज़ कीबोर्ड एकदम, एडजस्ट हाइट है, काफ़ी बड़ी हाइट होगी। विंडो लॉक की मिलेगा इसमें, एलिवेटेड की है और 8 मल्टीपल की फंक्शन की कहते हैं। और हमें मिलता है ब्रांडेड केबल, जिसमें हमें नया फीचर है और कॉस्मिक बाइट का लोगो है। स्काई रेसिस्टेंट की हुई है, ओवर 10 मिलियन ऑपरेटर फॉर ईच की है इसमें। 6 एंटी गोस्टिंग की है, रेनबो की, रेनबो ब्लैक लाइट के साथ है। मतलब ये इसमें अलग अलग मोड है गेमिंग वाले। अभी मैं इस कीबोर्ड को खोलता हूँ, जितनी भी टेप है मैंने साइड से निकाल दिया और मैं इसको खोलता हूँ गेमिंग कीबोर्ड को। और अब आपको दिखाते कैसा रहेगा। इस टेप निकालना पड़ेगा अभी मैंने इसको ऊपर से निकाल दिया, साइड से निकालूंगा टेप अभी तो मेरे पास मॉडल है जिसका टाइटैनिक CBGK05। एक इसका बड़ा मॉडल है जिसका है कोरोना CBGK08, वो भी लेस था। और अभी मेरे पास जो लिया वही कीबोर्ड है। और अभी वही कीबोर्ड तो एकदम प्रीमियम लुक में आया, देखो कैसे पैकिंग में कर रखा है। और जो मेरे जो पुराने कीबोर्ड ऐसी पैकिंग नहीं की है। अभी खोल के मिलता है यूज़र मैनुअल मुझे कॉस्मिक बाइट का गेम कीबोर्ड क्या, जिसमें मुझे फीचर देना है कैसे कैसे ऑन करना है इसको, और स्पेसिफिकेशन दे रखा है। और मुझे मिलता है इंस्टॉलेशन में क्या लिखा है। और जैसे वायरलेस कीबोर्ड आते थे जिसमें हमें सॉफ्टवेयर डालना पड़ता है, वो चेक करनी है इसमें। और हमें मिलता है गेमिंग फंक्शन की कैसे चलेगा ये। वो केस में फुल देखा, पेज अप से ये लाइट चलेगी, पेज डाउन से ये कम हो जाएगी। WASD से एक्सचेंज है और L लॉक से कुल विंडो के साथ लॉक हो जाएगी। सपोर्टिंग डिटेल वारंटी भी देगी, सब स्कैन करके वारंटी। जैसे FAQ है हमारा गेमिंग कीबोर्ड का मैनुअल। और इसमें लिखा है कि आपको कॉम्पैटिबिलिटी विंडो या फिर मैक में चलेगा। मैक में वैसे ही चलता है या फिर गेमिंग PC में भी चलेगा आपके। और कीबोर्ड देखो क्या पैकिंग में कर रखी है। और ये हमें मिलता है वाइड कीबोर्ड मिलेगा तार वाला, काफ़ी लॉन्ग वायर हो गया। अभी कीबोर्ड खोलता हूँ, पहले इसकी ये निकालना पड़ेगा गत्ता की। पैकिंग पॉलिथीन में करके बहुत पैकिंग में। और अब कीबोर्ड देखो भाई, ये बताना भूल गया गाइस, कीबोर्ड दो तरह के आता है। एक पियानो वाला कीबोर्ड होता है, एक कंप्यूटर वाला। कंप्यूटर ऑर्डर किया है। कई लोग क्या करते हैं, कीबोर्ड कंप्यूटर की जगह वो पियानो वाला ऑर्डर कर लेते हैं। ये कीबोर्ड देखो, इसके कीज देखो कितने हार्ड है। और देखो अभी इसको मैं लैपटॉप पर कनेक्ट करूँगा, देखिए क्या मिलेगा। मेरे पास 3 कीबोर्ड थे। एक में काफ़ी सॉफ्ट था, जिसको सॉफ्ट बटन थे। एक में काफ़ी मोटा बटन है और एक इतने बड़े बड़े बटन है इसमें।
तीनों में डिफरेंस लगा नए वाले कीबोर्ड में। कीबोर्ड तो मैं दिखाते हैं, इसके बटन बिल्कुल हार्ड है दोनों कीबोर्ड से, और काफ़ी दबाने में भी ठीक लग रहा है। काफ़ी बड़े भी है, काफ़ी बड़े कीबोर्ड बड़े रहते हैं। इस देखो इन लोगों ने गेमिंग का स्टिकर रखा, और ये सेल वाला चक्कर नहीं है। जैसे हम सेल वाला ले लेते हैं और वो सेल 1 या महीने 2 महीने में चेंज करना पड़ता है, इसमें वायर लगा के लगाना पड़ता है। अभी हमको लैपटॉप पे दिखाता हूँ कैसे चलता है कीबोर्ड। कॉस्मिक बाइट का बस एक और पहले भी प्रोडक्ट था जिसका नाम है गेम पैड, और ये गेम पैड मैं कभी कभी यूज़ करता हूँ। पहले मैं ABC कंपनी का गेम पैड कॉस्मिक बाइट का, और ये PS5 का रिमोट लगता है। अभी ये डिवाइस कनेक्ट नहीं है, ये देखना इसमें एंड्रॉयड वाली गेम चलती है। ये कीबोर्ड इंस्टॉल कर दिया वो भी लैपटॉप, और ये देखो क्या लाइट देखो भाई कैसे चमक रही है, जैसे वही लड़ियाँ चमकती है दीवारी पर। और ये रात को भी काम करने को काफ़ी मज़ा आएगा। ये कीबोर्ड काफ़ी बढ़िया है, इसमें लाइटिंग भरी है। हमें मिल रहा है ग्रीन लाइट मिल रही है, येलो और रेड मिल रही है, और साथ में मिल रहे हैं पिंक और ब्लू मिक्स करके गेमिंग कीबोर्ड बनाए, जैसे काफ़ी बड़े बड़े लैपटॉप में आते हैं गेमिंग लैपटॉप में, जिसमें ये देखो काम कर रहा है, काफ़ी विंडो चल रही है। अभी हमको रैपिड टाइपिंग, ओके मैं अंधेरे का दिखाता हूँ, अंधेरे में चमकता है। माउस बन गया गेम कीबोर्ड, हमारे पास सब कुछ आ गया। ये देखो अब लग रहा है गेमिंग सेटअप वाला फीलिंग। और ये माउस देखो, माउस भी गेमिंग, ये मैंने पहले खरीदा एक। ये भी RGB लाइट आता है, वो भी रेड गियर का, और कॉस्मिक बाइट जो कीबोर्ड है वो भी RGB में आता है। लाइट मोड तो सिर्फ इसमें देखा है FN+, पेज अप से दबाने से बढ़ेगा, लाइट डाउन करने से कम हो जाएगा। इसमें वो वाला चक्कर नहीं, जैसे कई जो दूसरा कीबोर्ड आता है कॉस्मिक बाइट का CBGK8, उसमें लाइट चेंज मिलेगी। ये सिर्फ लाइटिंग के लिए बना है। अब मैं इसका ट्रायल करता हूँ, वो चलेगा इसमें। ये मैंने आपको दिखाते हैं कीबोर्ड का लाइट ऑन ऑफ आपको दिखाते हैं। मैंने ब्राइटनेस प्लस, अब बटन है ये बंद हो गया, ब्राइटनेस प्लस